أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. الحمد لله رب العالمين. Praise be to Allah, Lord of the worlds. الرحمن الرحيم. The Beneficent, the Merciful. مالك يوم الدين. Owner of the Day of Judgment. إياك نعبد وإياك نستعين. Thee alone we worship, Thee alone we ask for help. اهدنا الصراط المستقيم. Show us the straight path. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. The path of those whom thou hast favored, not the path of those who earn thine anger, nor of those who go astray. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طوعا. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير المؤمنين. گفتگو ہماری ان خیالات کے بارے میں چل رہی تھی کہ جو ذہن سے گزرتے ہیں, اور بعض خیالات ان میں سے ایسے ہوتے ہیں کہ جو ذہن میں فقط آ کر پھر ختم ہو جاتے ہیں, اور اس کے نتیجے میں انسان کسی عمل کو انجام نہیں دیتا ہے. کچھ خیالات ہوتے ہیں کہ جس کے تحت انسان جو ہے کسی کام کو انجام دیتا ہے, تو وہ خیالات کے جو فقط ذہن میں آ کر گزر جاتے ہیں, ان کی چند اقسام تھیں. ان میں سے تین قسموں کا بیان کرایا تھا. وہ خیالات کے جن کا تعلق تمنا سے ہوتا ہے, وہ خیالات کے جن کا تعلق جو ہے وہ گزری ہوئی باتوں سے ہوتا ہے, گزری ہوئی انسان کی اچھی یا بری یادوں سے ہوتا ہے, اور وہ خیالات کے جو انسان کے بدشگونی سے تعلق رکھتا ہے, کہ انسان کی تھنکنگ ہی جو ہے وہ نگیٹو ہو جاتی ہیں, کہ ہر چیز میں سے غلط پہلو نکالنا اور اس کے اوپر سوچتے رہنا, اس کے اوپر جو ہے وہ غور کرتے رہنا, کہ جس کا نتیجہ بعض اوقات جو ہے وہ نفسیاتی مرض کی صورت میں بھی رونما پید ہوتا ہے. اس کے بعد چوتھی قسم خیالات کی کہ جو ذہن میں آ کر ختم ہو جاتے ہیں, تو وہ خیالات ہیں کہ جن کا تعلق تفاعل سے ہے. اچھی فال نکالنا, اچھے شگن نکالنا, ان خیالات کو اچھا مانا گیا ہے. کہ انسان جو ہے وہ کسی بھی چیز کو دیکھے یا کسی بھی چیز کو پڑھے یا کسی بھی چیز کو سنے, تو اس سے جو ہے ذہن میں اچھا خیال لے کے آئے. یہ خود اچھا خیال لے کے آنا جہاں روحانی اعتبار سے مفید ہے, وہاں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ انسان کی جسمانی صحت کے لیے بھی مفید ہے. کہ انسان جو ہے اپنی سوچ کو جو ہے پازیٹیو بنائے,
हर चीज़ से जो अच्छा पहलू निकाले। और फिर इसके लिए जैसे मुसन्निफ ने हवाला भी दिया है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको अच्छा भी करार दिया है और बाज़ मकामात में आपकी सीरत से भी ये वाला पहलू नज़र आता है। इसका पांचवी किस्म वो ख्यालात के जो इंसान के अंदर अकीदे के एतबार से वसवास की सूरत में पैदा होते हैं। ये ख्यालात अगर ख्यालात के हद तक रहे तब तक तो आ रही नहीं है, मगर ये आगे बढ़ के अगर शक का सबब बने और उसका यकीन मुतज़ज़र होने लगे तो फिर उसके ईमान वगैरह का मसला भी आ सकता है। वो इसके हवाले से गुफ्तगू अकायद की बहस में आ चुकी है और मज़ीद इसमें जानना चाहे तो अकायद की किताबों में इस हवाले से पढ़ दिया जाए कि किस हद तक अकीदे के बारे में गलत ख्याल जो आता है वो चल सकता है और किस मकाम पे जाके वो ख्याल जो है वो इंसान के अकीदे को बिगाड़ देता है। खुलासे कलाम ये है कि इंसान के जहन में आने वाले अक्सर ख्यालात वो होते हैं कि जिनका ताल्लुक या तो माजी से होता है या मुस्तकबिल से होता है, और इसकी वजह ये होती है कि इंसान ये नहीं जानता है कि माजी को याद करते हुए माजी में पड़े रहने से कुछ हासिल नहीं होता है और मुस्तकबिल के जो अभी आया ही नहीं है उसकी फिक्र करने से भी कुछ हासिल नहीं होना है। तो अक्सर ये ख्यालात कि जो माजी और मुस्तकबिल से ताल्लुक़ रखते हैं इसमें इंसान अपना वक्त ही ज़ाया करता है, जबकि ज़्यादा अच्छा इंसान के ये है कि वो अपने हाल में रहे, अभी जिस कंडीशन में है उसको देखें और उसके एतबार से आगे बढ़ें, बजाय कि माजी में ये था और ये था और ये था या मुस्तकबिल में ये हो जाएगा ये हो जाएगा ये हो जाएगा इसकी उम्मीदें लगाने के बजाय, ज़्यादा अच्छा ये होता है कि इंसान जो है हाल से वाबस्ता रहे, अभी जो कैफियत है उसके एतबार से सोचे और उसमें आगे बढ़े। इसी के माजी में रहने से या मुस्तकबिल की फिक्र करने से बाज़ औक़ात इंसान दीन और दुनिया दोनों एतबार से बर्बाद हो जाता है, उसके लिए बाज़ मिसालों की तरफ भी मुसन्निफ़ ने मुतवज्जे किया है। इसके बाद इसी से मरबूत एक और मौज़ू शुरू हो रहा है, मगर पहले जो इसकी इबारत पढ़ रहे थे सफ़ा नंबर 111 के ऊपर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन वहुवा खैरु मुईन वमिन्हा मा यर्जउ इला तफाउल, इन्हीं में से वो ख्यालात हैं कि जो नेक शुगनी की तरफ मुतवज्जे करते हैं वह हाज़ा लैसा मज़मूमन, और ये बुरा नहीं है, ये ख्यालात अच्छे हैं कि किसी को देखा हमने उससे अच्छा ख्याल निकाला, हमने कोई बात सुनी उससे अच्छा पहलू निकाला, कोई बात पढ़ी उसमें से अच्छा पहलू निकाला, ये अच्छी बात है। वक़द वरद मिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर्वात पढ़े अन्नहु युहिब्बु तफाउल, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब है कि वो इसको पसंद करते थे नेक शुगनी निकालने का जो अमल है उसको, वह कसीरन मा यतफाउलु बिबाज़िल उमूर, और बहुत ज़्यादा ऐसा होता था कि आप उमूर से जो है वो नेक फारे निकालते थे। जैसे हमने एक मिसाल भी दी थी कि सूरह हुदैबिया के लिए जब सामने से शख्स आया जिसका नाम सुहेल था, तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि सुहेल आया है काम सहल हो जाएगा, तो ये नेक फाले निकालना नेक ख्याल लाना जहन में ये अच्छी बात है। वमिन्हा अल वसवास फिर अकायदे, इन्हीं ख्यालात में से वो ख्यालात भी है कि जिनका ताल्लुक अकीदे के मुताबिक आने वाले वसवसे हैं, खुदा है या नहीं है, एक है या नहीं है, या मसलन जो है खुदा की सिफात के बारे में ख्यालात, ख़ास तौर पे इंसान ने खुदा को अपने जैसा समझा हुआ हो कि जब मैं खुदा से मांगूँ तो वो दे दे, और कोई दुआ मुझसे से पूरी ना हो रही हो तो फिर खुदा के बारे में बदगुमानी करने लगता है कि पता नहीं खुदा है या नहीं है तो क्यों नहीं दे रहा है, या मसलन जो है वो अपने तरह से सोचने लगता है कि नऊज़ु बिल्लाह खुदा कंजूस तो नहीं है क्यों नहीं दे रहे हो, वो ये समझ रहा होता है कि परवरदिगार जो है वो मौला नहीं है बल्कि मेरा नौकर है, मैं जो मांगूँ फौरन दे दे, वो आका है, वो मौला है, वो जो मुनासिब समझेगा देगा,
जो मुनासिब नहीं समझेगा नहीं देगा। बंदे का काम है मांगना, अब वो देना ना देना उसका काम है। अलबत्ता रिवायात में उन वजूहात को बयान किया गया कि जिसकी वजह से दुआ पूरी नहीं होती है, तो वो वजूहात भी हमारी खुद की इजाद करदा होती है, वो रुकावटें भी हमारी अपनी तरफ से होती हैं। जब तक वो रुकावटें हटेगी नहीं तब तक दुआ पूरी नहीं होगी। मगर ये अक्सर होता है कि दुआ पूरी न होने के ऊपर इंसान बदगुमानियाँ करता है, और बाद औकात ये बदगुमानियाँ जो हैं वो अकीदे को बिगाड़ने का सबब भी बनता है। तो ये अकायद के बारे में जो वसवास होता है कि बेहद सजा यो अद शक मजीद यकीन है, और बताइए वसवास तब तक तो चल सकता है कि जब तक वो उस शक तक ना पहुंच जाए कि जिसकी वजह से वो यकीन उसका शिकस्ता हो जाए। अगर यकीन टूट गया फिर मुश्किल हो जाए, फिर हो सकता है कि उसका अकीदा भी बिगड़ जाए। बाकायदा वो यकीनी तौर पर शक में आने लगे कि पता नहीं खुदा है नहीं है, पता नहीं मसलन जो है वो अल्लाह के रसूल रसूल है या नहीं है, पता नहीं मौला जो है वो खलीफ़ इज़ाफ़त है या नहीं है, तो फिर अकीदे बिगड़ने का सबब भी बन सकता है कि फ़ैन्नहु क़ादिउन फिर ईमान कमा तकद्दमा। तो ये चीज़ जो है ईमान में कदाहत पैदा कर देगा, नुकसान पैदा कर देगा, जैसे ये बात पहले आई थी। वह मुराद रबिल वसवसत व हदीस नफ्स फिर अकायद होना मा ला यज़ुर्र बिल ईमान वला युआख़िज़ु बिही। हमने जो यहाँ पे कहा वसवसा पैदा हो या हदीस नफ्स के जहन में ख्यालात जो आए, वो इस हद तक कि ईमान उसका ख़राब ना हो। अगर ईमान ख़राब हो तो फिर वो जो है वो वसवसा नहीं कहा जाएगा, वो फ़कत ख्याल नहीं कहा जाएगा, बल्कि ये जो है सबब बनेगा इंसान की गुमराही का। मगर चूँकि ये बहस पहले आ चुकी है अकायद के हवाले से, तो अब इसको ज़्यादा आगे नहीं बढ़ा रहे। तजनीबून खुलासा कलाम ये है कि कद ज़हरा मिम्मा ज़ुकिर, कि जो बातें बयान की गई इससे ये हमें पता चल गया कि अन्ना अक्सर जौलान खातिर इन्नमा यकूनु फी फाइतिन ला तदारुक रहू व फी मुस्तकबिलिन ला बुद्दा व अन ला अन यहसुरा मिन्हु मा हुवा मुकद्दरून, कि अक्सर ख्यालात जो हमारे जहन में आते हैं या तो माजी के बारे में है कि जो हो गया अब इसका तदारुक मुमकिन नहीं है, गुजर गया गुजर गया, उस जगह पे मैं ये कर लेता तो आज उस जगह पे होता मैं, उस वक्त मैंने ये किया होता तो आज इस मकाम पे होता मैं। अब उसके ख्यालात करने का फ़ायदा नहीं है, इसका उसका कोई तदारुक मुमकिन नहीं है। तो या तो माजी से ताल्लुक रख रहे होते हैं या मुस्तकबिल की फिक्र होती है कि बूढ़ा हो गया तो क्या करूँगा मैं, बीमार हो गया तो क्या होगा, अगर ऐसा हो गया तो क्या होगा, वैसा होगा तो क्या होगा, ऐसा मुस्तकबिल कि जिसका इंसान को नहीं पता है कि उस मुस्तकबिल में वो ज़िंदा होगा या नहीं होगा, और होगा भी तो जो वो सोच रहा है वैसा होगा नहीं होगा ये भी कंफर्म नहीं है, इसे इंसान को उसकी तकदीर पता नहीं है। वह कैफ़ काना हुआ तज़ईयुन ले वक्त ही, जो भी हो चाहे माजी के ख्यालात हो चाहे मुस्तकबिल के, ये फ़कत फ़कत वक्त को ज़ाया करते हैं। ऐसे कई लोग मिलेंगे कि जो घंटों बैठे रहते हैं मुस्तकबिल की प्लानिंग करने के लिए कि मुस्तकबिल में ये करूँगा वो करूँगा वो करूँगा, फिर वापस होते वहीं के वहीं हैं, सिर्फ सोचने में घंटे गुजार देते हैं। हर हफ्ते नई प्लानिंग होगी उसकी, हर हफ्ते दो घंटे निकाल के सोचेंगे कि मुस्तकबिल में क्या करना है, मगर वो हाल में रहते तो ये प्लानिंग के बगैर आगे बढ़ चुके होते, मगर सीरियस हुए बगैर फ़कत जो है वो ख्यालात में बड़ी बड़ी चीज़ सोचते रहते हैं कि इस आदत और अब्द कल्ब हूँ वो बजात हूँ उम्र हूँ, इसे कि इंसान का आधा जो है वो उसका दिल है और उसका साजो सामान क्या है उसकी उम्र है। अगर इस कल्ब को जो आधा है इसको और ये उम्र जो साजो सामान है वो उम्र को सोचने में गुजार देगा तो उसकी उम्र रुकेगी नहीं, वो ज़ाय के ज़ाय हो जाएगी। कई लोग ऐसे मिलेंगे कि जो दो साल पहले मिले थे तब भी आपको उससे पूछेंगे क्या कर रहे हो, कहा मैं सोच रहा हूँ कि क्या करूँ, वो दो साल बाद मुलाकात करेंगे और पूछेंगे क्या कर रहे हो, कहा सोच रहा हूँ क्या करूँ, वो दो साल उनके सोचने में गुजर जाते हैं, उनके नहीं पता कि आगे करना क्या है, कि उम्र को अपने ज़ाया करते हैं और ये कल्ब जो परवरदिगार आलम ने उसे उससे करीब होने के लिए दिया है उसको ज़ाया कर रहे होते हैं। कि फ़ैज़ा गफ़र अल-क़ल्ब फ़ी नफ़्सिन वाहिदिन अन ज़िक्रिन यस्तफ़ीदु बिही आनसन बिल्लाह अव अन फ़िक्रिन यस्तफ़ीदु मारिफ़त
لله ليستفيد بمعرفته حبا لله فهو مقبول, کہ ہر وہ دل کہ جو عمر کو پروردگار عالم کی قرب کے حصول میں صرف نہیں کرتا جو قلب, وہ مقبول ہے, وہ نقصان دہ ہے, وہ نقصان اٹھانے والا ہے. کہ اگر انسان دو گھنٹے فقط سوچنے میں گزار دے تو اس کی عمر کے اس نے دو گھنٹے ضائع کر دیے, اور دو گھنٹے ضائع کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر یہ دو گھنٹے اس سوچنے میں نہ گزارتا تو کوئی ایسا کام کرتا کہ جو اسے برسوں فائدہ دے سکتا تھا. اور اگر انسان خیال کرے اور اپنا حساب کتاب کرے تو بہت سارا وقت حضور سوچ کے اندر ہی وہ گزار دیتا ہے کہ وہ حاضہ انکانہ فکر ہو وسواس ہو فی مباحت. یہ تو ساری اس وقت تھی یہ مذمت کہ جب انسان کی فکر مباح چیزوں کے اندر ہو تب بھی نقصان دہ ہے, مگر اکثر فکر انسان کی کیا ہوتی, گناہوں کے لیے ہوتی, مباح کے لیے بھی نہیں ہوتی. جن لوگوں کے ذہن کے اوپر, جن لوگوں کے قلب کے اوپر قوت شبیہ کا غلبہ ہے, ان کی زیادہ تر فکروں کا تعلق اسی کے متعلق ہوتا ہے. جن کے اندر قوت غضبیہ کا غلبہ ہے وہ زیادہ تر اسی کے متعلق سوچتے ہیں. تو مباح باتوں کے لیے سوچنا یہ بھی قابل مذمت ہے, اس کا وقت ضائع ہو رہا ہے. تو ان بری باتوں کے لیے سوچنا یہ تو یقیناً جو ہے اس سے زیادہ نقصان دے گا. اندر غالب ایسا کر رہا ہے, کیونکہ اکثر ایسا نہیں ہوتا کہ لوگ مباح باتوں کے لیے سوچ رہے ہوتے ہیں. بل یا تفکر فی وجوہ حیضِ لقضاء الشہوات, بلکہ زیادہ تر پلاننگ ہو رہی ہوتی ہے کہ کون سی ٹیکنیک جو ہے یوز کی جائے جس کی وجہ سے میری فلاں خواہش پوری ہو جائے, مجھے فلاں مقام حاصل کرنا ہے, اس مقام کو حاصل کرنے کے لیے میں کن کن لوگوں کو مثلا نقصان پہنچاؤں, تو اس کو نقصان پہنچا کے میں اس مقام پہ پہنچ سکتا ہوں, وہ ساری حرام پلاننگ میں ہو رہا تھا. یا مجھے فلاں چیز حاصل کرنی ہے, اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے میں کون سا کام کروں گا جس کی وجہ سے وہ چیز مجھے مل جائے. کہ اجزا یزا او یوناز اوفر بات نے کل من فیر فیر مخارف غرض ہی او میں توہم ان یوناز او و یخارف اوفی رائے ہی. اس کے انسان جو ہے کسی چیز کو چاہ رہا ہوتا ہے, پھر ذہن میں سوچتا ہے کہ یہ چیز مجھے مل نہیں رہی ہے فلاں شخص کی وجہ سے, یہ بیچ میں رکاوٹ ہے, اب اس رکاوٹ کو کیسے دور کروں, کا اس کی غیبت کرتا ہوں, اس کی برائیاں بیان کرتا ہوں, یا کسی طرح سے میں اس کو پھنساتا ہوں کہ جس طرح سے یہ بدنام ہو جائے, وہ راستے سے ہٹے گا تو مجھے وہ اور پوسٹ مل جائے گی. یعنی اس کے ذہن میں یہ ہرے بہانے اس خواہش کے تحت ہوتے ہیں, حتیٰ کہ انسان کی یہ خواہشات جو ہیں جیسا کہ مسلم آگے بیان کر رہے ہیں کہ اپنے قریبی رشتے داروں کے لیے بھی ہو جاتی ہیں. حتیٰ کہ معاشرے میں ایسے لوگ بھی ملیں گے کہ جو اپنے باپ کے مرنے کا انتظار کر رہے ہوتے یا اپنے بھائی کے مرنے کا انتظار کر رہے ہوتے یا اپنی ماں کے مرنے کا انتظار کر رہے ہوتے کہ میراث ملے گی تو میں یہ کروں گا یہ کروں گا یہ کروں گا, ساری پلاننگ کر کے رکھی ہے. وہ میراث ملے گی کب, باپ مرے گا تو ملے گی, اب وہ انتظار کر کے پتہ ان کو موت کیوں نہیں آ رہی, اتنے سارے لوگ مر رہے. یہ حقیقت ہے, یہ معاشرے میں ملیں گے ایسے لوگ جو اپنے بھائیوں کے لیے مرنے کی دعائیں کرتے ہیں. اس کو پتا ہے کہ اگر یہ مثلا بھائی زندہ رہا اور باپ کا انتقال ہو گیا تو دو حصوں میں چلی جائے گی, بھائی پہلے مرے باپ بعد میں مرے تاکہ پوری میراث مجھے ملے اگر باقی کوئی اور وارث نہیں ہے. یہ معاشرے میں اس قسم کے لوگ ملتے ہیں, مگر یہ ساری یہ سوچتے کیوں ہیں, اس سے کہ ان کے پاس غلبہ ہے نفسانی خواہشات کا, چاہے وہ خواہشات کا تعلق غضبیہ سے ہو, شہویہ سے ہو یا وہمیہ سے ہو. کہ بل یقدر المخالفۃ من اخلص الناس من حبہ حتی فی اہلہ و ولدہ, کہ یہ لوگ جو ہیں قادر ہو جاتے ہیں مخالفت کرنے کے اوپر انسان میں جو ان کے قریب ترین ہوتے ہیں, حتیٰ کہ جو ہیں وہ اس کے اپنے گھر والوں کے لیے اور اپنی اولاد کے لیے یہ چیز سوچنے رکھتے ہیں, کہ جب انہیں پتہ ہوتا ہے کہ یہ چیز جو ہے وہ رکاوٹ بن سکتی ہے ان کے لیے, ظالم بادشاہوں کے قصے ملیں گے کہ انہوں نے خود اب حکومت حاصل کرنے کے لیے اپنے باپ کو قتل کیا یا اپنے باپ کو قید خانے میں ڈالا یا اپنے باپ کو نابینا کر دیا, یہ سارے قصے جو ہے وہ ظالم حاکم میں ملیں گے. کیوں؟ تاکہ حکومت حاصل ہو جائے. وہ حکومت کے خود حاکم کو نہیں پتا ہے کہ وہ کب تک جو ہے اس سیٹ پہ بیٹھ سکے گا. اس کے بجائے اگر انسان حکومت کی تمنا رکھتا ہے تو اس حکومت کی تمنا رکھے کہ جہاں پہ انسان کی قدر و قیمت
कुर्सी पर बैठते वक्त भी हो और कुर्सी से उतरने के बाद भी हो। मीर अनीस का एक शेर जहन में आ रहा है इस मकाम पे, वो फरमाते कि क्यों झुके शाहान आलम से सना ख्वाहान अली, तख्ते शाही में सिफत क्या है जो मिंबर में नहीं। कि तख्ते शाही के चक्कर में पड़ता है इंसान, मगर तख्ते शाही में कब तक इज्जत होती है, जब तक इंसान सीट पर है। सीट से उतरे तो पाकिस्तान में तो डायरेक्ट वो या तो जेल में होता है या मुल्क के बाहर होता है। तो इज्जत फकत जब तक वो सीट पे है, मगर आलिम की इज्जत जब वो मिंबर पे बैठा है तब भी होती है, जब मिंबर से उतरता है तब भी लोग उसके हाथ चूमते हैं। तो इंसान इस इज्जत के पीछे भागे के जहां सीट पर भी इज्जत है और सीट के नीचे भी इज्जत है, उस इज्जत के पीछे भागने के कि जहां पे फकत सीट पे बैठे तब तक इज्जत है, जब वो ओहदा छीन गया, जब उस मकाम से हट गए तो भी कोई पूछने वाला नहीं है, सब जो है वो मुंह फिरा रहे होते हैं। मगर जब ये ख्वाहिशें पैदा हो जाती है तो इंसान फिर ना अपनी औलाद को छोड़ता है, ना अपने वालिदैन को छोड़ता है, ना अपने भाई बहनों को छोड़ता है। कि सुम्मा यतफक्करु फी कैफियत जजरहिम व कहरहिम व जवाबहिम अम्मा यतअल्लुन बिही फी मुखालफतहिम फला यजारु फी शौकरिन दाइमिन मुज़ीन लिदीनिही व दुनियाहु। कि फिर हमेशा उसकी प्लानिंग यही होती है कि जो रुकावट बीच में आ जाए, उसने हदफ हासिल किया कि मुझे ये हासिल करना है, देखता है जो रुकावट है, अगर किसी को कत्ल करना पड़े तो कत्ल कर देते हैं, किसी को रुसवा करना पड़े तो रुसवा कर देते हैं, किसी को जलील करना पड़े तो जलील कर देते हैं। उसकी हवस होती है उस मकाम को हासिल करने की, या उस चीज़ को हासिल करने की, या उस दौलत को हासिल करने की, और उसके लिए हर काम करने को तैयार होते हैं कि जिसकी नतीजे में उसका दीन भी ज़ाया हो जाता है और उसकी दुनिया भी ज़ाया हो जाती है। एक सलावत पढ़े मोहम्मद पानी अब जो एक और बहस मुसनिफ शुरू कर रहे हैं जो इसी से मरबूत है, और वो ये कि ज़हन इंसानी के ऊपर कब्ज़ा करने के लिए, कल्ब इंसानी के ऊपर काबिज़ होने के लिए जुनूद शयातीन और जुनूद मलाइक के दरमियान जंग चल रही होती है। फरिश्ता चाह रहा होता है कि कल्ब इंसानी पे मैं कब्ज़ा कर लूँ, और शैतान चाह रहा होता है कि कल्ब इंसानी के ऊपर मैं कब्ज़ा कर लूँ। जिसका कब्ज़ा हो जाता है फिर वो उसी एतबार से सोचता है, वही ख्यालात उसको आते हैं। अलबत्ता जब इंसान पैदा होता है तब उसमें इस्तेदाद होती है दोनों तरफ की चीज़ों को अपने अंदर कबूल करने की, मगर जैसे जैसे वक्त गुजरता है उसने अपने अंदर जो चार कुव्वतें हैं उसमें से जिस कुव्वत को कवी किया है उसी एतबार से उसके अंदर फौज आना शुरू हो जाती है। अगर उसने कुव्वत शहविया को कवी किया है, या कुव्वत गज़बिया को कवी किया है, या कुव्वत वहमिया को कवी किया है, तो इसका मतलब ये होता है कि उसने जो है अपने अंदर एक सलावत पढ़े मोहम्मद, इसका मतलब यह है कि उसने अपने अंदर जो है दरवाज़ा खोल दिया है। शुक्रिया। एक सलावत और पढ़े कि गोया उसने अपने अंदर दरवाज़ा खोल दिया है शैतान की फौजों को आने के लिए। और अगर उसने कुव्वत अक्लिया को कवी किया है, वो बाकी तीनों कुव्वत मगलूब है, इसका मतलब उसने दरवाज़ा खोला है फरिश्तों के आने के लिए, कि फरिश्ते जो इसके अंदर आ सके। और फिर इसी बात को समझाने के लिए एक हदीस भी पेश करेंगे और कुरान की आयात भी पेश करेंगे। तो ये मुख्तसर गुफ्तगू है, इसको पहले पढ़ लिया जाए। देखिए इबारत फसल अर मुतारदत व बैन जुंद मलाइकत व शयातीन फी मारकत नफ्स, के नफ्स के मैदान में शैतान की फौज और फरिश्ते की फौज के दरमियान होने वाली जंग। के कद अरफ्त अन्नल वसवास असर व शैतानी खन्नास, ये तो आपने जान लिया कि वसवसा जो पैदा होता है वो असल में शैतान का असर है, शैतान खन्नास का असर है। जबकि वर इल्हाम अमर उल मलाइकत किराम, जबकि करीम फरिश्ते का असर जो है वो इंसान के अंदर इल्हाम की सूरत में जाहिर होता है। मगर ऐसा नहीं है कि हम अगर गुनाह कर रहे हैं तो सारा कसूर जो है वो शैतान के हिस्से में डाल दे,
वो नेकी कर रहे तो सारे जो है वो फायदे फरिश्ते के उसमें डाल दे कि भाई इसकी वजह से मैं नेकी कर रहा हूँ। बल्कि कहते वला रही बाफी अन्ना कुल नफसिन फी बुदू व फितरत खाबिरतुन ले असर कुल मिनहुमा अला तसावी व इन्नमा यतरज्जहु अहदुहुमा बिमुताबियतिल हवा व मुलाज़मतिल वर्अ व तक्वा। कि इत्तेदाई उम्र में तो इंसान दोनों चीज़ों को अपने अंदर जो है वो लाने की सलाहियत रख रहा होता है, मगर जैसे जैसे उसकी उम्र आगे बढ़ती है, अब अगर ख्वाहिशात का गलबा उसके ऊपर है तो उसके एतबार से शैतान की फौज इसके अंदर दाखिल होगी, और अगर तकवा और परहेजगारी का गलबा है तो फिर जो है वो फरिश्तों की फौज उसके अंदर दाखिल होगी। फैज़ा मारत नफ्सो इला मुक्तद शहवतिन अव गज़बिन वजद शैतान मजारन फैयद खो बेवसवसते। कि जब इंसान का नफ्स मायल होता है शहवत की तरफ या गज़ब की तरफ तो शैतान देख लेता है कि मेरे दरवाज़ा खुला है, वो जो है वो दाखिल हो जाता है। फैयद खो बेवसवसते, वो वसवसा के साथ दाखिल होता है। जैसे इंसान का रुझान होता है कि मैं गुनाह करूँ, उसको तरीका समझ में नहीं आ रहा कि गुनाह करूँ कैसे, अब यहाँ से शैतान का काम शुरू होता है। अब वो तरीका बताने आ जाता है कि गुनाह करना तो ये तरीका हो सकता है, ये तरीका हो सकता है। फिर जहन में कोई ख्याल आता है कि नहीं ऐसा हो गया तो फिर वो शैतान उसका जवाब पेश करता है, नहीं नहीं इसका हल ये है। मगर इरादा पहले इंसान खुद करता है, खुद चाह रहा होता है गुनाह करने का, फिर शैतान जो है वो दाखिल होता है वसवसा दे के। वह ऐसा इंसरफत एरा जिक्र है, और जैसे शैतान दाखिल हो गया इंसान को महसूस हो गया कि तो गड़बड़ हो रही कुछ, और वो अल्लाह के जिक्र तो मुतवज्जे हो गया, फौरन उसने परवरदिगार को याद किया या ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह अली अज़ीम, बड़ा परवरदिगार से तरब ऑन किया। तो इस मकाम पे फैयद खुरुर मले को भी इल्हाम है कि फौरन जो है फरिश्ता इल्हाम लेके दाखिल होता है, और शैतान का क्या होगा कि इल्तहाला वो निकल जाता है, वो निकला और फरिश्ता भी इल्हाम लेके दाखिल हुआ और उसको बताता कहते कि ये गुनाह करने का ये नुकसान होगा और नहीं करेगा तो ये फायदा होगा, वो फायदा उसे जो है फरिश्ता बताने लगता है। तो फरा यजारो ततार जुंद मलाइकते व शयातीन फमारकते नफ्से। तो इंसान के कल्ब के अंदर दोनों फौजों की जंग चल रही होती है मुसलसल, शैतान की फौज इधर लेके जाना चाह रही होती है, इसके किसी तक कुव्वत शहविया और गज़बिया का गलबा भी होता है, और फरिश्तों की फौज इधर लेके जानी चाह रही होती है, इसे इंसान किसी तक कुव्वत आकेदा से भी काम ले रहा होता है। तो ये जंग कब तक रहती है, जब तक इंसान के ऊपर किसी एक कुव्वत की हुकूमत कायम नहीं हो जाती। अगर इंसान के ऊपर मुकम्मल तौर पर कुव्वत आकेदा की हुकूमत कायम हो गई, शैतान बाहर चला जाएगा अपनी फौज को लेके, गोया वो हार गया और फरिश्तों की फौज ने उसको भगा दिया। और अगर दूसरी कुव्वत का गलबा हो गया मुकम्मल तौर पर, यानी अकलिया मुकम्मल तौर पर मगलूब हो गई, तो अब ये फरिश्ता अपनी फौज लेके बाहर चला जाएगा, अब जो इसकी ये यहाँ पे गुंजाइश बाकी नहीं रहेगी। तो फला यजारो ततारोदो बैन जुंदे मलाइकते व शयातीन फी मारकते नफ्से ज़े व काबिलते हज़ अमरैन बितवस्सुते कुव्वतैह अक़लियते व वहमियते। कि अक़लिया और वहमिया में से जिसका गलबा होगा उस एतबार से उसकी फौज जो है वो बाकी रहेगी। एज़ा यग़लिब अहद जुंदैन व युसख़्खिरु ममलकत नफ्से व यस्तौतिनु फीहा। जब तक कि किसी एक फौज का मुकम्मल गलबा नहीं आ जाता और वो फौज इसको अपना वतन ना बना रहे, अगर फरिश्ते की फौज ने वतन बना लिया इसका मतलब शैतान शिकस्त खा गया, अब इस बंदे का गुमराह होना आसान नहीं है। और अगर शैतान की फौज ने कब्जा कर लिया इसका मतलब अब इस आदमी का नेक बनना आसान नहीं रहा। वही ना इसन यकून व इश्तियाज़ुस्सानी अला सबीर इख्तिरास। अब दूसरी फौज शिकस्त खा गई, अब दूसरी फौज का नहीं चलेगा कि वह हुसूल गलबते, मगर ये शैतान का गलबा आया कैसे, कहते इन न महुआ बेगलबती हवा, ये ख्वाहिशात के गलबे की वजह से। जैसे जैसे इंसान की ख्वाहिशात गालिब आने लगे तो शैतान का गलबा होने लगेगा। इंसान अगर चेक करना चाहे अपने आप को कि ख्वाहिशात का गलबा है या नहीं है उसके ऊपर, तो उस मकाम पे देखे कि जहाँ पे हराम और हलाल टकरा जाए, वो देखे कि किसकी तरफ आगे बढ़ता है। अगर वो हराम की तरफ आगे बढ़ जाता है इसका मतलब ख्वाहिशात का गलबा है,
अगर वो हराम को छोड़ देता है इसका मतलब ख्वाहिशात का गलबा नहीं है। जबान में बहुत खुजली आ रही हो कि गीबत करूं, अब वो कर देता है, इसका मतलब जो है आकेदा कमजोर है इसकी, कुव्वत शहविया जो है वो कवी है उसकी, और नहीं मसलन वो बच जाता है तो इसका मतलब है कि आकेदा मजबूत है और शहविया जो है कमजोर है। इसे बहुत गुस्सा आ रहा है कि किसी को मारू, बाद लोगों को खाम का बैठे बैठे गुस्सा आता है, अब वो उस गुस्से में आके वाकई किसी को मार देता है, इसका मतलब गजबिया का गदबा है। और नहीं अक्ल उसको मसलन जो है समझा के खामोश कर देती है और मसलन जो है वो गुस्सा नहीं दिखाता है, इजहार नहीं करता है, इसका मतलब जो है अकेदा मजबूत है। अब ये तकवा, और अगर गदबा तकवा का है तो फिर जो है वो दायमी तौर पे हुकूमत जो है वहाँ पे फरिश्तों की हो जाती है। तो फ़ैन गलब आ रही है हवा व खाजत फी है सारत मर अशैतान व मरता हो व कानत मिन हिजबे ही। तो अगर हवा का गलबा हो जाए तो फिर इंसान जो है अगर हवा के आगे खुजू से पेश आया, उसके सामने झुक गया है, तो अब शैतान का पूरा गलबा हो जाता है। अच्छा, ये गलबा कैसे हो जाता है कि अब ऐसा नहीं कि शैतान फकत इसको अपने नजरियात और अपने ख्यालात पे चलाएगा, बल्कि अब शैतान इसको अपनी फौज का हिस्सा बना देगा। और ये शैतान की फौज का हिस्सा ऐसे बनेगा कि अब शैतान दूसरे लोगों को गुमराह करने में भी इसको यूज करेगा। इसका मुती हो गया, इसका शैतान ने कब्जा कर दिया, अब वो फरिश्तों की फौज तो भाग गई वहां से, अब ये शैतान की फौज का हिस्सा बन गया। अब शैतान इससे कहेगा कि तू तो बुरा बना ही है, और बताओ बुरा बना नहीं कहेगा, आगे जैसे आएगा कि उसकी नेकी को सवार, उसकी बुराई को सवार के पेश करेगा कि तू तो इतना अच्छा नेक आदमी है कि रोज गाने सुनता है, अब क्या ही अच्छा है कि तू गाने की कोई दुकान भी लगा दे कि जहाँ से लोगों को सीडीज भी मिले कि और लोग भी इससे फैजियाब हों। अब उसको एजेंट बनाएगा अपना शैतान उस काम के लिए, उसकी फौज का हिस्सा बनेगा और उससे गुनाह करवाएगा, यानी जिस गुनाह में ये मुब्तला है फिर उस गुनाह की वो तब्दीक भी करेगा। अगर खुद उसको गीबत की आदत है तो दूसरों को गीबत करने वाला बनाएगा, खुद उसको झूठ की आदत है तो दूसरों को झूठ वाला बनाएगा। जब इंसान अपने आप में ये कैफियत देखे कि जिस गुनाह को पसंद कर रहा है उस गुनाह की तरफ और लोगों को भी दावत दे रहा है, औरों को भी इसकी तरकीब दे रहा है, इसका मतलब समझिए कि शैतान की फौज का हिस्सा बन गया है वो। इसे के पहले वो खुद ही गुमराह था, अभी दूसरों को नहीं कर रहा था, इसका अभी भी जंग चल रही थी, मगर जब वो खुद भी दूसरों को गुमराह करने के लिए शामिल हो जाए, इसका मतलब अब शैतान ने उसको मुकम्मल तौर पर अपनी फौज में ज्वाइंट कर लिया है, अब उसकी फौज का हिस्सा हो गया। और जहां भी जुनूद शयातीन आता है तो उससे मुराद ये अफराद होते हैं कि जिसके ऊपर शैतान ने पूरा कब्जा कर दिया है, अब वही कर रहे हैं जो शैतान चाह रहे हैं और शैतान के हुक्म की पैरवी कर रहे हैं। दूसरी तरफ क्या होता है कि अगर शैतान की फौज को पूरा भगा दिया इसने और पूरी पूरी फरिश्तों की फौज की हुकूमत आ गई इसके ऊपर, तो अब ये बंदा फकत नेक नहीं बनता बल्कि इसका नुमाइंदा बन जाता है, अब वो लोगों को भी नेकियों की तरफ दावत देता है, वो लोगों को भी अच्छाइयों की तरफ दावत देता है। इसका मतलब यह है कि अब ये अच्छा फकत खुद अपनी जात के तक नहीं रहा, औरों को भी अच्छा बना रहा है। तो यहां पे इसका मतलब यह कि अब शैतान की फौज यहां से पूरी भाग गई है, तो ये गोया खुदा ही नुमाइंदा बन गया कि परवरदिगार आलम की तरफ लोगों को दावत दे रहा है। तो दोनों तरफ के रास्ते होते हैं कि पहले इंसान खुद नेक बनता है और फिर लोगों को नेकियों की तरफ दावत देता है, और फिर इसी मकसद के लिए इंसान जो है वो उस रास्ते को अपनाता है कि जिस रास्ते से जो है लोगों को ज्यादा से ज्यादा नेकी की तरफ बुलाया जाता है, और वो जो है इसमें दीन का रास्ता है। तो वह इन गलब आ रहे वर व तकवा सारत मुस्तकर्रन मदक के व महबत हो व दखलत फिर जुन्दे ही। और अगर वरा व तकवा इसके बाद गलबा कर ले तो अब ये फरिश्तों के करारगाह बन जाता है, फरिश्ते आके यहाँ पे रुकते हैं और अब ये फरिश्तों की फौज में दाखिल हो जाता है। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ خلق اللہ الانسان ثلاثہ اصناف، کہ پروردگار عالم نے انسان کو جو ہے تین صنفوں میں خلق کیا ہے، انسان کی نوع ایک ہی ہے،
कि सारे इंसान हैवान नातिक हैं मगर उसकी सिंफ मुख्तलिफ है। तो इंसान जो है तीन सिंफों के होते हैं। पहली सिंफ क्या है? सिंफ उन कल बहाए में, एक सिर्फ इंसान की यह है कि है तो इंसान मगर जानवरों जैसे होते हैं, बहाइम जैसे होते हैं, चौपायों जैसे होते हैं। अलामत क्या है इसकी? कुरान के आयत हदीस में पेश करें कि कार अल्लाह तआला, अल्लाह सुभान ये फरमाता है सूरह आराफ आयत नंबर 179 के अंदर कि ये लोग कैसे हैं कि लहुम कुलूबुन ला यफकहून बिहा वलहुम आयुनुन ला युफसिरून बिहा, कि ये लोग दिल तो रखते हैं, कल्ब तो रखते हैं, अक्ल तो रखते हैं मगर इससे गौर फिक्र नहीं करते, और निगाहें तो रखते हैं मगर इसके जरिए देखते नहीं है। तो फिर यह कैफियत जो है वो जानवरों की भी होती है। जानवर जब गिजा खाने पे आता है तो वो ये नहीं देखता कि जो माल है वो उसके मालिक का है या किसी और का है, यह हलाल है या हराम है, वो तो मुंह मार देता है उसके अंदर। अगर यही इंसान करने लगे कि उठाने के खाने लगे ना देखे कि ये अपना है या पराए का है, हलाल है या हराम है, तो गोया जानवर जैसा ही हो गया। और इसी तरह से जानवर जब निगाह करते हैं तो जानवर ये नहीं देखता कि ये मसलन जो है वो गाय मेरे लिए हलाल है या हराम है, ये मेरी महरम है या ना महरम है। वो निगाह करते हो जो है यही अगर इंसान करने लगे तो फिर उसके वो जानवर में कोई फर्क नहीं रहेगा कि इंसान होते हुए भी वो बहिम जैसा हो गया कि जहां पे हलाल और हराम का रिहाज नहीं रखता। ये तो पहली सिंफ थी। वह सिंफ उन, और दूसरी सिंफ क्या है इंसान की? कि अजसाद हम अजसाद मनी आदम व अरवाह हम अरवाह शयातीन, कि अगर इनके जिस्म देखें तो औलाद आदम जैसे रखते हैं, देखने में आदमी रखते हैं वाकायदा, अगर इनकी रूह देखें तो शैतान की रूह होती है। कि हर वक्त मक्कारी, हिजे बहाने, धोखा दही, यही उनका काम होता है। तो उर्फ आम में भी ऐसे अफराद को शैतान ही कहते हैं कि शैतान आदमी है, कि ज़ाहिर एतबार से वो इंसान होता है मगर उसकी रूह शैतान जैसी होती है। उसे कोई सुकून से बैठा हुआ भी पसंद नहीं आता, उसको भी छेड़ेगा जाके। अगर कोई मसलन जो है वो ठीक ठाक जो है हलाल की रोजी कमा रहा है उसको भी जाके तंग करेगा, हर तरह से वो हिले बहाने करेगा, हर तरह से मक्कारी करेगा। हर वक्त वो चाह रहा होगा तो उसका गलबा हो दूसरे के ऊपर, जरा सा देखा कि कोई उससे आगे बढ़ जा रहा है तो उसको गिराने की कोशिश करेगा। तो ये ज़ाहरी एतबार से बने आदम है मगर रूह के एतबार से शयातीन है। वह सिंफुन, और तीसरी किस्म क्या है? कि कल मलाइकते, कि ये इंसान है मगर फरिश्तों जैसे होते हैं। फिज़िल्ला है यौम ला जिल्ला इल्ला जिल्लो, और ये परवरदिगार आलम की रहमत में होंगे उस दिन के जिस दिन किसी और का नहीं चलेगा, फकत चलेगा परवरदिगार आलम का, के कयामत के दिन जो है वो अमन अमान में होंगे। तो इंसान की एक सिंफ वो है कि जो जानवरों जैसी हैं, दूसरी सिंफ वो है कि जो रूह के एतबार से शयातीन जैसे हैं, और तीसरी सिंफ वो है कि जो मलाइक जैसे हैं। वला रैबा फि अन्न अक्सर कुलूबे कद फतहा जुनूद शयातीन, और इसमें तो कोई शक नहीं है कि इंसानों में से अक्सरियत ऐसी है कि जिनके दिलों के ऊपर शैतान ने फतह हासिल कर ली है। अक्सर के ऊपर हुकूमत किसकी है? शैतान की है। फरिश्तों की फौज जो है भाग निकली है से, और शैतान की फौजों का जो है गलबा है। वो मलकूहा, और उन्होंने अपनी ममलिकत उसके ऊपर कायम कर ली है। वह यह तसरफून अफीहा बे जरूब वसावस दाइयत ईसार आजरत व इतराहिर आजरत, और शैतान जैसे चाह रहे होते हैं ऐसे इनके जहनों को घुमा रहे होते हैं, जैसा चाहे वैसा वसवसा इनके कल्बों में डाल रहे होते हैं, और उसके जहन में ये बात ला रहे होते हैं कि दुनिया जो है वो नकद है और आखिरत जो है वो उधार है, और अकलमंद आदमी जो है वो उधार पर काम नहीं करता, नकद पर करता है। तो अभी दुनिया के फायदे को दे दो, आखिर देखी जाएगी। कि उनके जहन में ये डालता कि ईसार ही आजेदा वो इतना ही आजेदा, कि जो जल्दी मिलने वाला है उसको ले दो, जो बाद में मिलने वाला है उसको छोड़ दो, पता नहीं वो मिलेगा नहीं मिलेगा। यही वाली सोच थी किसकी? करबला के अंदर इसरे साथ की। करबला में सबसे बड़ा
सारिम जो माना जाता है वो शिम्र है, और जो सिपासारा था वो कौन था? पिसर साथ था, साथ का बेटा। ये साथ का बेटा जानता था अहले बैत अलैहिस्सलाम को, उनकी असमत से भी वाकिफ था, उसको ये भी पता था कि इमाम हुसैन साहब अकबर हैं। फकत उसको रायत किसकी थी? रई की हुकूमत की, कि इब्ने ज़ियाद ने उसे कहा था कि अगर तू ये काम कर लेता है तो मैं तुझे रई की हुकूमत दूंगा। वो शबे आशिर को सोचता भी रहा ये कि क्या करूँ, उधर जाऊँ या इधर रहूँ, जिसे हूर सोच रहा था। हज़रत हूर अलैहि सलाम ने बेहतरीन फैसला किया कि वो जहन्नम से निकल के जन्नत में आए, ये फैसला नहीं कर पाए। इसने कहा कि अगर मैं उधर जाता हूँ तो आखिरत में कामयाब हूँगा, आखिरत है उधर, इधर रहता हूँ तो इब्ने ज़ियाद मुझे रई की हुकूमत देगा, यह नकद फौरन मिलेगी। तो अकर का तो तकाज़ा है कि नकद को दे दूँ, उधार को छोड़ दूँ, और वो फिर उसी फौज में बाकी रहा। ये और बात है कि उसको बाद में रई की हुकूमत भी नहीं दी इब्ने ज़ियाद ने, बल्कि सारा मलबा इसी पर डाला कि मैंने ये थोड़ी कहा था कि मसलन जो है वो कत्ल कर दे मसलन इमाम हुसैन साहब को। तो उसको दुनिया की हुकूमत भी नहीं मिली, मगर जो लोग दुनिया चाह रहे हो तो यही समझ रहे होते कि ये फ़ौरन मिलने वाला है, ये अभी थोड़ी मिलावट करो फ़ौरन नफ़ा मिलेगा, अगर मैं ईमानदारी से कारोबार करूँगा तो आखिरत में फ़ायदा होगा ना, अभी तो इतना प्रॉफिट नहीं हो रहा है, इतना भी नहीं होता कि गुजारा कर सकूँ मैं, थोड़ी सी मिलावट कर दूँ बस, थोड़ा सा जुमला गलत बोलूँ फ़ायदा हो जाएगा, अभी मजलिस में थोड़ी सी वाह वाह करा दूँ देखा जाएगा, नमाज रोज़े की बातें बाद में। तो इंसान जो है दुनिया के फ़ायदे को देखते हुए आखिरत को मौखर करता है कि अभी अगर मजलिस में मैंने जो है अमल की बात की तो कल की मजलिस में मजमा भी कम होगा, और ये जो है जिन्होंने मुझे बुलाया है वो भी मायूस हो जाएंगे कि मौलाना साहब लोग कह रहे कि आप कैसे मौलाना को ले आए, पिछली दफा तो इतना मजमा होता था यहाँ पे, अब इतना हो गया, आप कुछ वाह वाह भी करवाएं। तो वाह वाह करवाना बुरी बात नहीं है, मगर ऐसा वाह वाह के जिससे लोग गाफिल हो जाए, वो ये समझने लगे कि यही काफ़ी है, अमर की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ अकीदे की वाह वाह ही काफ़ी है, ये चीज़ नुकसानदेह हो जाती है। मगर बाद बार इंसान यहाँ पे झुक जाता है उसी तरह से जैसे दुकानदार झुक जाता है मिलावट करने के लिए, वक्ती फ़ायदा हासिल करने के लिए, तो वहाँ पर मुकर्रर भी झुक जाता है, वो देखता है कि अभी का फ़ायदा तो हासिल कर दो, बाद का देखा जाएगा। अच्छा, उसके बाद उसके आगे पूरा तरीका आएगा कल की बहस में इंशाल्लाह, कि शैतान आलिम को आगे कैसे बहकाता है, आलिम के सामने वो चीज़ खूबसूरत कैसे पैदा कर पेश करता है। मुकर्रर के बाद आगे शैतान क्या कहेगा कि अभी मजमा जमा करो, अभी हक बात नहीं कहो, अभी जो भी आता है मुंह में बोल के मजमा जमा करो, जब लोग ज़्यादा जमा हो जाए फिर अच्छी अच्छी बातें करना, अभी से अगर अच्छी बातें शुरू कर दी लोग भाग जाएंगे, तो अभी तो उनको वाह वाह करवाओ, अभी मजमा जमा करो, जब जमा हो जाए तो फिर मसलन जो है ये बातें करना। जब मजमा जमा होगा तो शैतान के पास कोई और प्लान भी होगा, फिर वो प्लान इसके सामने पेश करेगा, वो पूरा आएगा कि वो हौजे से निकलवा के, अच्छा ऐसा पढ़ रहा होता तारीफ हौजे के अंदर, उससे निकलवा के पब्लिक में कैसे लाता है शैतान, तो पूरा प्रोसेस जो है वो मुस्लिम बताएंगे कि कैसे जो है वो आलिम को शैतान बहकाता है अच्छी अच्छी बातें बता के, कि लोगों को बहुत ज़रूरत है तब्लीग की, और तुम पढ़ते रहोगे कब तक पढ़ोगे, तब तक तो लोग मसलन जो है वो जहालत में मर जाएंगे, तुम्हारी जिम्मेदारी है, और फिर वो पढ़ाई वढ़ाई छोड़ के मिंबर पे लग जाता है, मगर ये वो बहस आज नहीं आ सकेगी। आज जो बात है उसमें दो चार लाइन, तीन चार मिनट हैं, देखे देखते कितनी लाइनें आ सकती हैं। वदा रिब्बा फी अन्न अक्सर कुरूब कद फतह जुनूद शयातीन वो मलकुहा, के अक्सर एक कल्ब ऐसे है कि जिसके ऊपर शैतान ने फतह हासिल कर ली है, उसके वो अपनी ममलकत कायम कर ली है, वो ये तसरफ न फीहा बे ज़ुरूब वसावे से दाइयत इरा इशार आजलत व इतराह आजला व सिर फी है, राज क्या है, क्यों ऐसा हुआ कि होना तो ये चाहिए था कि फरिश्तों की फौज गलबा हासिल कर ले, शयातिन की फौज ने इंसान के वो गलबा क्यों हासिल किया, कहते इन न सतन शैतान सारियतन फिर जख्मी इंसान व दमे ही वो मोहितुन बे मजा में कल्ब ही वो बदन ही, कहते इसकी वजह यह है कि इंसान की गजा के अंदर जो चीज़ें जा रही है, इंसान के निगाहों के अंदर जो चीज़ें जा रही है, इंसान के कानों से जो बातें उसके अंदर जा रही है,
ये वो बातें हैं कि जिसकी वजह से उसके गोश्त के अंदर, उसके खून के अंदर, उसकी हड्डियों के अंदर शैतान सरायत कर गया है। तो जो चीज़ सरायत कर जाती है वही जो है अपना असर दिखाती है। इंसान जब निगाह करता है तो अगर 10 चीज़ों के ऊपर निगाह करता है तो एक चीज़ पसंदीदा होती है, 9 चीज़ें नापसंदीदा होती है। इंसान के कान में जब आवाज़ जाती है तो देखता है कि एक आवाज़ जो है वो हलाल वाली होती है, 9 आवाज़ें हराम वाली होती हैं। इंसान जब जबान चलाता है तो देखता है कि उसकी ज़बान से एक जुमला अच्छा वाला निकल रहा है, 9 जुमले बुरे वाले निकल रहे हैं। इंसान जो गिज़ा खाता है तो देखता है कि एक रुकमा तो बिल्कुल हजार तैयब वाला है, बाकी 9 रुकमे या तो हजार ही नहीं है और हजार है तब भी तैयब नहीं है। तो वो अपना असर दिखाते जाके कि जिसकी वजह से रगो पे के अंदर जो है शैतान सरायत कर गया। इसकी मजीद वजाहत है जो इंशाल्लाह कराएगी सरवात पढ़े मोहम्मद।